जनाब मुंडा बना इधर ने इधर जानवर अगले पासे कितना खूबसूरत है यार, बड़ा कीमती है। हाँ बहुत कीमती है। देखो पहले यही दड़वा होता सी है जरा और बड़े कीमती है यार। वाइट मोर जड़े ना वाइट ये बेचते हैं ना बेचते हैं ना ये। हाँ तोते बेचते हैं सारे इन्हां दा बिजनेस है। अच्छा बिजनेस है सही बिजनेस है। ये टीचर भी लाया है ना इन्होंने। अच्छा बच्चे बुच्चे कढ़ते ने तोते उधर ने। हाँ जी छातियों में सब ब्रीड चल रही है ना उससे जान नहीं देंगे। अच्छा हाँ जी अंडे वगैरह वो नहीं वो हाँ की चीज़ है। ये वापसी ते लैनी है मुर्गे मरगे होने सरखाब। अच्छा सरखाब ये किन्ने का एक हुंदा बुलाया सरखाब। सर पता नहीं वो पता नहीं आज जी अच्छा अच्छा देखा जी पर बच्चे ने यही चिड़िया घर कि बोलन डी मोर ही बोलन डी यूट्यूब पे सटांगे इन्होंने एक फ्री दी वीडियो। ये आ देख यार ए देख कितना खूबसूरत। एक मिनट क्या बात है वो क्या बात है यहाँ की चीज़ है बड़ी आला शहर यार। आहो बैठा है आ की चीज़ है जी। सारा कुछ हिसाब पता है क्या ये नहीं है। अच्छा तो पता ही नहीं चलो माशाल्लाह ये भी हुई है बोलन डी ये छोटा बच्चा है क्या बात है। इन्हें बच्चे खुश हुए। क्या बात है अभी पहली दफ़ा देखी शायद यार अभी पहली दफ़ा कुछ शायद ले लेना। सही प्यारे है लग जाए तो अपनी मोर चो सही प्यारे है लग जाए तो अपनी मोर चो ना इतना के सिर से इतना ताजा बना रही है। ओए क्या बात है। सीटियां मार देने जिंदगी पहली दफ़ा याद देखे यार चीज़ है ना। इधर देखा आप चकोरा मेरे ख्याल ना। हाँ जी
क्रास पे है माशाल्लाह। हमारे भी बड़े प्यारे लगते जो इन्होंने इस तरह क्यों अपने है बड़ा टोपी बनना नहीं है। हाँ जी ਇਹ ਭਲਾ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਜੀ? मेरा ख्याल है। नहीं तोते नहीं अभी सरसाब भी है फिजट जिन्होंने कहते हैं ਇਹ ਭਲਾ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਜੀ? फिजट भी इधर वाले सारे ही सारे ही फीचर एक कलर नस्ल वगैरह होती हैं। कोई चिट्टे नहीं, कोई दूसरे नहीं। क्या बात क्या देख रहे ਓਏ ਹੋਏ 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 ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਖੈਰ ਇਹ ਤਾਂ ਖੀਰ ਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ फिजट ਫਿਜ਼ਟ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਫਿਜ਼ਟ इधर हो नहीं, एक कलर हो। ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਫਿਜ਼ਟ ਆ ਜੀ हाँ जी ਕੀ पाना ही मसाला बन गई जेडे तन्नू सरखाव दे पर लगे हैं हाँ हाँ। क्या? ਲਓ ਜੀ ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਦੇ ਦੇਖੇ ਆ ਜੀ ਪਰਿੰਦੇ उधर मेरे नवासे में ਅਸੀਂ ਆਏ ਸਾਂ ਮੁਸਤਾਰੇ ਨਾਲ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਮੈਂ ਜ਼ੈਫਨ ਨਾਲ ਲੈ ਆਉਣਾ ਸੀਗਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਆਉਣਾ ਸੀ ਜ਼ੈਫਨ ਨਾਲ ਗੱਡੀ ਚ ਆਏ ਸੀ ਬੱਚੇ। ए बाबा एक माह पहले ਅੱਜ ਮਾਂ ਤਕਰੀਬਨ ਇੰਨਾ ਕੀ ਹੈ। ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਪਰਿੰਦਾ ਜੀ सारे वही है वक्र वक्र नस्ल जिस तरह मोर है ਇਹ ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਕੀਮਤੀ ਹੋਣੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਹਾਂ ਕੀ ਖਰਾਕ ਹੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਸਾਰਾ। नहीं नहीं मैं दफ्तर क्यों ना किसी ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਖੁਰਾਕ ਵੱਖਰੀ ਵੱਖਰੀ ਹੁੰਦੀ ਆ मुझे कोई नहीं अगर है इस पे ਅੱਜ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਭੇਜੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹੇ ਕਰਾ ਦੇ।